यो देखो काम की चीज। भाई तो सच में बढ़िया। एक काम कर तू, सिर पे पैर रख दे, पैर रख दे सिर पे। फुल उड़ा है क्या हुआ? इन्होंने तो घुसा। क्या हो गया? तो तुम्हारा नौकर इसने मेरे पापा के सिर पे अपनी टुकटी में लात मारी फेंक के। ये क्या कह रहा है? बोले कौवा काटे। अबे अगर जी मैं झूठ बोल रहा हूँ ना तो मेरे पापा जी आज यहीं मर जा। अजी ऐसा तो मैं समझा दूंगा, तुम 2020 खाओ। 2020 रखो तुम अपनी जेब में। अब तो हम रिश्ता कैंसिल करके मान लेंगे। अरे सुनो तो सही, मैं तो शादी में तुम्हें फॉर्च्यूनर भी दे दूंगा। अबे ये क्या कह रहे हैं भाई? प्रैंक। अबे हंसी हो गई दिख रहा है भाई। हम तो जी प्रैंक कर रहे, इन्हें ना हुआ कुछ भी। ये देखो इन्हें कुछ नहीं होता, ये तो बहुत मजबूत आदमी। तुम इन्हें बिल्डिंग पर उठाकर